सर्दी के दिनों में जुखाम का होना, खांसी का हो जाना, ये आम बात होती है। और हमारे बच्चों में तो हम देखते हैं कि जुखाम और खांसी, कुछ बच्चे तो ऐसे होते हैं कि परमानेंट ही चलती रहती है, क्योंकि बच्चे ठंड का ध्यान नहीं रखते हैं, बिना शूज ही और बिना चप्पल ही घूमते रहते हैं। तो ऐसे बच्चे जिनको ये प्रॉब्लम है खांसी और जुखाम की, और बड़े भी ऐसे हैं जिनको ये प्रॉब्लम बनी रहती है, पूरी सर्दी वो ऐसे करते रहते हैं। तो आज मैं आपको उनके लिए ऐसे एक्यूप्रेशर के पॉइंट बता रहा हूं जिनको दबाने से क्विक तुरंत एकदम आपको रिलीफ मिलता है, तुरंत आपको आराम मिलता है, और आपकी बंद नाक खुल जाती है, और आपको जो लंग्स के अंदर इन्फेक्शन हो गया वो इन्फेक्शन आपका ठीक हो जाता है। देखिए, ये आपका लंग्स का पॉइंट है। सबसे पहले तो आपको अपने लंग्स का इन्फेक्शन ठीक करना है। सांस लेने में दिक्कत आ रही है, श्वास नली में आपको इन्फेक्शन हो गया, तो आप ये पॉइंट दबा लें। ये जो राइट आपका लंग्स है उसके लिए राइट हैंड में पॉइंट मिलेगा, बीच वाली दो उंगलियों के बीच में। ये 30-40 बार आप इसको प्रेस कर ले ऐसे। पीछे वाली सारी उंगलियों को आप दूसरे हाथ की सारी उंगलियों को पीछे लगा ले साथ के, और ऐसे आप इसको प्रेस करें। इधर लेफ्ट लंग्स के लिए लेफ्ट हैंड में पॉइंट मिलेगा, इसको आप दबा लें। 30 से 40 बार इसको दबा लें। इससे तो पूरे लंग्स का इन्फेक्शन आपका ठीक हो जाता है, चाहे लंग्स का है चाहे वो श्वास नली का है। और यदि आपका नाक रुक जाता है, जुखाम रहता है दिन, तो अंगूठे उंगलियों के ये जो टोप है, ये जो टोप है, ये वाले, ये इनको आपको इनको दबाना है। ये जो अंगूठे उंगलियों के टोप आप देख रहे हैं ना, ये वाले, ये वाले, इनको आपको दबाना है। कैसे दबाना है? ऐसे 20-20 बार दबाना है। 20 बार सुबह, 20 बार दोपहर, 20 बार शाम को। 3 दिन के अंदर कैसा भी जुखाम खांसी नजला है आपको ठीक हो जाएगा। बंद नाक बिल्कुल जड़ से ठीक हो जाएंगे। तुरंत करने के तुरंत बाद तुरंत एकदम रिलीफ आपको मिलता है। इतना रिलीफ दवा से भी नहीं आपको मिलेगा, और एलोपैथ में तो कोई दवा है ही नहीं जुखाम नजला खांसी की। थोड़ा सा आप इसके साथ साथ क्या करें, ये आप ऐसा दबा लें, जैसे आपने हाथों के दबाए वैसे पैरों के भी दबा सकते हैं। ज़्यादा यदि आपको जानकारी चाहिए तो आप मुझसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। मेरा फ़ोन नंबर है 7455940543, योग आचार्य अमित तोमर। तो मुझसे भी आप पर्सनल कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। और और भी कोई भी आपको समस्या होता है तो उससे संबंधित भी आप मुझे फ़ोन कर सकते हैं, मुझसे संपर्क कर सकते हैं। ये वीडियो आपने ध्यान से सुना। बस थोड़ा सा आपको ध्यान रखना है कि सर्दी के दिनों में अदरक का इस्तेमाल करें, सर्दी के दिनों आप हल्दी का इस्तेमाल करें, सर्दी के दिनों में व्यक्ति लहसुन का, प्याज का, अजवाइन का, इनका ज़्यादा इस्तेमाल करें। और च्यवनप्राश ले तो बहुत बढ़िया अपने सामर्थ्य के अनुसार। तो इससे आपको कभी भी आपको खांसी और जुकाम की प्रॉब्लम नहीं होगी। धन्यवाद। ओ